वेलकम टू माय चैनल। जो भी लोग नए आए हैं मेरे चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी न्यू अपलोड्स हों तुरंत आपको उसकी नोटिफिकेशंस मिले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं वो है कोल्ड, कफ, फ्लू, फीवर, जो कि सर्दियों में सबको हो जाता है और जब होता है तो बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत होती है। बहुत लोगों का तो बिल्कुल काबू में नहीं आता है, बिल्कुल यू नो फैल जाता है, पूरे घर में फैल जाता है, सबको हो जाता है। अगर एक को हुआ तो दूसरे को भी होना लाजमी ही है। ये बिल्कुल एक दूसरे से लगता है, ऐसा कह लीजिए, इसके बैक्टीरिया। और जब ये होता है तो ना तो हम बैठ पाते हैं ना ही हम अपना ऑफिस का काम कर पाते हैं। सारा काम दरम भरम हो जाता है और बिल्कुल भी कंसंट्रेशन नहीं बैठता और जिसकी वजह से काम भी ठप और आपकी हेल्थ तो हैम्पर करती ही है और बहुत ही इरिटेशन होती है और हमें ना चाहते हुए भी बेड पे अकेले सोना पड़ता है। और उसके बाद सिर्फ कफ कोल्ड पे नहीं रुकता, उसके बाद फीवर में टर्न हो जाता है। और जब ये बच्चों को होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत हो जाती है बच्चों को कंट्रोल करना। और बच्चों को बहुत जल्दी ये लगता है, मौसम जैसे ही बदलता है बच्चों को एकदम से जैसे ही कोल्ड कफ लगता है उनको फीवर में टर्न हो जाता है और जिसकी वजह से उनको बहुत तकलीफ होती है और बच्चों को संभालना बहुत मुश्किल होता है। तो क्यों ना हम ऐसी चीज़ें देखें जिससे हम इससे बच सकते हैं और सर्दियों में ऐसी क्या चीज़ें हम खा सकते हैं जिनसे हमें प्रोटेक्शन मिलेगी काफ़ी। और हमें सर्दी में जब मौसम चेंज होगा तो हमें कोई भी फीवर, कोल्ड, फ्लू, कफ बिल्कुल भी नहीं होगा और हम अच्छे से प्रोटेक्टेड रहेंगे। तो चलिए देखते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं। जो पहली चीज़ पहले नंबर पे आती है वो है फर्मेंटेड फूड्स। जी हाँ, फर्मेंटेड फूड्स आपके लिए बहुत बेहतरीन काम करते हैं। चाहे इसमें किमची हो, जो कि चाइना में ज़्यादातर लोग बनाते हैं, पिकल्स हो, डिफरेंट टाइप्स के जो अचार होते हैं वो हो, चाहे तो इसमें डिफरेंट टाइप की डिशेस बना लीजिए आप अलग अलग तरीके से, बट फर्मेंटेड होना चाहिए। जैसे कि कैबेज हो गया, क्यूकम्बर हो गया, आपका यूजली डिफरेंट वेजिटेबल्स को फर्मेंट किया जाता है, विनेगर में रखकर फर्मेंट किया जाता है, ऑयल्स में रख के फर्मेंट किया जाता है 2-3 दिन तक, एक हफ्ते तक, ताकि उसमें अच्छे से फर्मेंटेशन हो जाए। इनर हेल्थ को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करती है फर्मेंटेशन। फर्मेंटेड फूड जो होते हैं प्रोबायोटिक बैक्टीरिया में बहुत ज़्यादा हाई होते हैं और उनके अंदर बहुत बेनिफिशियल बैक्टीरिया और एंजाइम्स पाए जाते हैं जो कि आपकी इंटेस्टाइन्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं और आपकी हेल्थ के, आपके पेट के निज़ाम को बहुत अच्छा करते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम को, इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देते हैं। उससे क्या होता है, आपको ये कोल्ड कफ लगना बिल्कुल एक तरीके से कह लीजिए निल हो जाता है और वो आपको जल्दी से नहीं लगता। बाहर के देशों में जैसे चाइना वगैरह में वहाँ किमची बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है और खाया भी जाता है। किमची को इसलिए बहुत पसंद करते हैं, इसके अंदर एम्पल अमाउंट ऑफ एंजाइम्स और बैक्टीरिया, गुड बैक्टीरिया आपकी हेल्थ के लिए होते हैं जो सिर्फ आपकी पेट के निज़ाम को ठीक नहीं रखते बल्कि आपके ओवरऑल हेल्थ को बहुत ज़्यादा पावर देते हैं, जिसकी वजह से आप बैक्टीरिया से और इन्फेक्शन से लड़ने की ताकत को जुटा पाते हैं। और वहाँ के लोग, बाहर के लोग बहुत ज़्यादा इसको पसंद करते हैं, डिफरेंट वेजिटेबल्स को फर्मेंट करके खाते हैं ताकि उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स आ जाएं और वो उसको अपनी हेल्थ को इम्प्रूव कर पाएँ। आप कोई भी वेजिटेबल्स ले लीजिए, आप उसे फर्मेंट कर लीजिए, 5-6 दिन में या 7 दिन में मैक्सिमम वो फर्मेंट हो जाता है और बहुत अच्छा उसका बेनिफिट बॉडी पे होता है, आप देख लीजिए। बट हाँ, थोड़ा अजीब लगेगा कि फर्मेंट कैसे खाएं, लेकिन वही आपकी हेल्थ के लिए ज़्यादा इम्प्रूव्ड रहेगा बिकॉज जो फर्मेंटेशन प्रोसेस होती है उसमें जो बैक्टीरिया होते हैं वो गुड बैक्टीरिया होते हैं, उन्हें प्रोबायोटिक्स बोलते हैं और वो आपकी हेल्थ की इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत बेहतरीन काम करते हैं। हमें दिखने में थोड़ा अजीब लगता है, सोचने में भी अजीब लगता है और जब फर्मेंटेड चीज़ें आप देखेंगे तो और ज़्यादा अजीब लगेगा, बट ये फैक्ट है कि ये हेल्थ को इम्प्रूव करता है और आपकी ओवरऑल हेल्थ जो विंटर्स में इन्फेक्शन आ जाता है, कोल्ड, फीवर, कफ, ये सब कुछ नहीं होगा। ये आपको स्ट्रांगनेस देगा, लड़ने की ताकत देगा और आपको बिल्कुल भी फीवर, कोल्ड, कफ नहीं आएगा। जो हमारा दूसरा फूड है वो है बोन ब्रॉथ और चिकन ब्रॉथ।
जी हाँ, बोन ब्रोथ और चिकन ब्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छा है इस टाइम पे। जो चिकन आप बनाते हैं, चिकन के थ्रेड्स लेकर आप सूप में वेजिटेबल्स में डालकर उसको बना सकते हैं। वो बहुत अच्छा फाइट करेगा आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में। और स्टॉक जो है, बोन ब्रॉथ जिसे बोलते हैं, बोन का स्टॉक, जो मैंने अपनी दूसरी वीडियोस में बनाया भी है, आप वहाँ से देख लीजिए। बेहतरीन काम करता है, इतना ज़्यादा आपको स्ट्रांगनेस देगा। नॉनवेज के लिए तो बिल्कुल ये कह लीजिए उनकी तो लॉटरी लगी है, क्योंकि वो इसे खा सकते हैं, पी सकते हैं, और वो इतने स्ट्रांग हो जाते हैं कि उनको ये छोटी मोटी बीमारियां बिल्कुल टच करना नामुमकिन हो जाता है। ये नॉन वेजिटेरियंस के लिए है, बट फर्मेंटेड फूड और आगे जो चीज़ें मैं बताऊंगी वो वेजिटेरियंस के लिए भी है। तो आप इन सब चीज़ों को अगर शामिल करते हैं तो अपने आप को बचा सकते हैं मैक्सिमम कोल्ड कफ से। हमारी तीसरी चीज़ है वो है कर्ड और घी। जी हाँ, जो दही होती है वो बहुत हाई प्रोबायोटिक होती है। बहुत से लोगों का मानना ये है कि सर्दियों में कर्ड खाएंगे तो जुकाम लग जाएगा, बल्कि ये उल्टा है। कर्ड खाएंगे तो आपका जुकाम, फीवर, कोल्ड कफ आपको नहीं लगेगा। ये बहुत अच्छा हाई प्रोबायोटिक है और आप इसको ज़रूर से ज़रूर खाएं। इसे तो कोई भी खा सकता है, वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। आप ज़रूर इसे अपने खाने में शामिल करें तो आप ये कोल्ड कफ से मौसम चेंज होने पे बच सकते हैं। दूसरा हमारा घी है। घी के अंदर बहुत ज़्यादा इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने की पावर होती है। मैं स्पेशली काऊ का घी प्रेफर करती हूँ, बिकॉज़ वो आपको मोटा नहीं करता। बफेलो का जो घी है वो आपको बहुत ज़्यादा मोटा करता है, बहुत फैट होता है उसके अंदर में। तो आप काऊ का घी प्रेफर करें। इस्तेमाल तो दोनों कर सकते हैं, बट अगर आप वेट लॉस और ये सब फैट रिड्यूस करने का सोच रहे हैं तो काऊ का घी ज़रूर अपने खाने में, दाल में, इन सब चीज़ों में ज़रूर इस्तेमाल करें, ताकि आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो और आप ये डिजीज़ से फाइट कर सकें। अब जो नेक्स्ट हमारा चीज़ है जो हमें बचाएगी कोल्ड का, फ्लू, फीवर से, वो है ऑरेंजेस और लेमन्स। जी हाँ, बहुत से लोग सोचते हैं नहीं ऑरेंजेस लेमन्स नहीं, सर्दी लग जाएगी। उल्टा सोचना है, गलत है, मिथ है। आपको ऑरेंजेस और लेमन्स जितने आप खाएंगे उतना आपको हिम्मत, ताकत मिलेगी कोल्ड का, फ्लू, फीवर से बचने की। विटामिन सी जो इसके अंदर है भरपूर आपकी हेल्प करेगा इस चीज़ को बचाने में। तभी ऑरेंजेस सर्दियों में आते हैं। लेमन्स तो यूजुअली हर सीज़न में रहते हैं, लाइम और लेमन, बट ऑरेंजेस और लेमन्स दोनों ही आपके लिए बहुत अच्छे हैं। इनको खाना बिल्कुल भी मत छोड़िए अगर आपको कोल्ड से बचना है सर्दियों में। तो स्पेशली जब सर्दियाँ आती हैं तो तभी सबको अटैक करता है कोल्ड का, मौसम चेंज होने की वजह से। जो नेक्स्ट चीज़ हमें बचा सकती है कोल्ड का, फ्लू, फीवर से, वो है कैप्सिकम। जी हाँ, शिमला मिर्च। ये डबल है विटामिन सी में एज़ कम्पेयर टू ऑरेंजेस और लेमन्स। शायद मैक्सिमम लोगों को ये बात पता नहीं है। जो कैप्सिकम है, अगर आप सर्दियों में इसकी सब्ज़ी ज़्यादा बनाते हैं, बहाने बहाने से इसे सब्जियों में डालते हैं या सिर्फ स्टर फ्राई करते हैं, तो आप अपने आप को बचा सकते हैं। ये मौसम चेंज पे जो तकलीफ होती है, कोल्ड कफ लग जाता है, इससे आप अपने आप को बचा सकते हैं। ये डबल विटामिन सी होता है इसमें एज़ कम्पेयर टू लेमन्स एंड ऑरेंजेस, जो आपको प्रोटेक्ट करता है। और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। हाई विटामिन सी अगर आप लेते हैं तो वो आपको कोल्ड का, फ्लू, फीवर से इस मौसम में, बदलते हुए मौसम में ज़रूर बचाता है। अब जो नेक्स्ट चीज़ हमें बचाएगी बदलते हुए मौसम में, ठंड वाले मौसम में, वो है शहद। जी हाँ, खालिस और प्योर शहद अगर आप लेते हैं तो आप अपने आप को बचा सकते हैं कोल्ड का, फ्लू से। रोज़ 1 चम्मच सुबह मॉर्निंग में आप ले लीजिए, 1 या 2 चम्मच बेहतरीन है। तो ये बहुत ज़्यादा इसके अंदर इतने ज़्यादा विटामिन मिनरल्स हैं जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ज़रूर इसको ले लीजिए। इसमें ज़्यादा एफर्ट्स भी नहीं लगती, बट हाँ, खालिस होना चाहिए, प्योर होना चाहिए। आप ट्राई करें, फाइंड करें कहाँ से आपको प्योर हनी मिलता है। अब जो नेक्स्ट चीज़ हमें बचाएगी कोल्ड कफ, मौसम जो ठंड का बदल रहा है उसमें, वो है हमारा ट्यूमेरिक मिल्क, जिसे कि गोल्डन मिल्क भी बोलते हैं चाइना में, और स्टॉल्स पे भी मिलता है वहाँ बाहर की कंट्रीज़ में। और बेहतरीन रहता है हल्दी वाला दूध, जिसे कि हम यूजुअली इम्यूनिटी के लिए बहुत सारे लोग पीते हैं, हेल्थ के लिए पीते हैं। मैक्सिमम घरों में रात को खाने के बाद पिया जाता है, बट बहुत सारे लोग नहीं भी पीते। तो अगर आप गर्मियों में नहीं पीते हैं तो इट डजेंट मैटर, लेकिन सर्दियों में ज़रूर इसका आपको निज़ाम बनाना पड़ेगा कि सर्दियों में ज़रूर से ज़रूर आप 1 कप या 1 गिलास हल्दी वाला दूध, जो दूध बिल्कुल अच्छे से बॉईल है हल्दी में,
बहुत सारे लोग ये मिस्टेक करते हैं कि दूध में हल्दी डालकर ऊपर से आपको दे देते हैं। अगर आप ऊपर से हल्दी डाल देते हैं तो वो इफ़ेक्ट नहीं मिलेगा आपको, और ना ही वो आपको बचाएगा कोल्ड का फ्लू फीवर से। तो आपको मिल्क में हल्दी को बॉईल करना पड़ेगा अच्छे से, गुड फॉर 2 to 3 मिनट्स आपको बॉईल करना पड़ेगा, उसमें उबाल लाना पड़ेगा, 2-3 उबाल लाने पड़ेंगे, तब जाकर वो गोल्डन मिल्क बनता है, हल्दी वाला दूध बनता है। अगर आप ऊपर से हल्दी डालेंगे तो आपको कोई उसका बेनिफिट नहीं है, आपको हल्दी में उसे उबालना पड़ेगा, तब वो आपको फ़ायदा देगा। और रोज़ आप इसको पी सकते हैं आफ्टर फूड, 2 आवर्स के बाद आप इसको पी सकते हैं नाइट मिल्क में, और ये बहुत बेहतरीन आपको रिजल्ट्स देगा और इम्यूनिटी बढ़ाएगा। फिर जो चीज़ आपको कोल्ड का फ्लू फीवर से बचाएगी वो है जिंजर। जी हाँ, जिंजर जो कि अदरक है, ड्राई अदरक में डबल पावर होती है एज़ कम्पेयर टू फ्रेश अदरक, बट फ्रेश अदरक भी बेहतरीन टेस्ट देता है। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसे ज़रूर खाएं, रेगुलर खाएं। जिंजर गार्लिक पेस्ट जो आप सब्जियों में डालते हैं उसे रेगुलर डालें अपने खानों में। और जिंजर की जो चाय है वो ज़रूर से ज़रूर पिएं, या तो जिंजर को मैश करके चाय में डालें, या फिर सिर्फ उसका डिकॉशन पिए, तो ज़रूर उसे शामिल करें अपने खाने में, पीने में, ताकि आप बच सकें इस बदलते हुए मौसम में। ये आपको बहुत प्रोटेक्शन देगा। फिर हमारी गार्लिक है जो कि बहुत बेहतरीन काम करती है आपको प्रोटेक्ट करने में, सर्दियों में प्रोटेक्शन देती है जिंजर की तरह। तो ज़रूर इसको भी खाएं किसी न किसी तरह से। दाल में इसका छौंक लगाएं आप, और दाल में इसको काट कर डाल दीजिए, फ्राई करते हुए छौंक में आप इसे डाल सकते हैं। ज़रूर से इस्तेमाल करें किसी न किसी फॉर्म में, ताकि आपको प्रोटेक्शन मिल सके सर्दियों में। और फिर उसके बाद है हमारी नेक्स्ट हल्दी, जो कि ट्यूमेरिक है। बेहतरीन इसका रिज़ल्ट है, तभी इसे मिल्क में बॉईल करके बताया गया है। मैंने आपको पहले बताया है कि मिल्क में बॉईल करके इसे ज़रूर पिएं। खाने में थोड़ा ज़्यादा डालें इसको, अब इतना भी नहीं डालें कि कड़वा हो जाए खाना, बट इतना डालें कि थोड़ी बढ़ा दे इसकी क्वांटिटी। हर सब्ज़ी में थोड़ा इसको डाला ही करें, ताकि ये आपकी बॉडी में जा सके। और मिल्क तो आपको पीना ही है ट्यूमेरिक डाल के। जिनको कोल्ड कफ लग चुका है और जा नहीं रहा है तो वो इसका डिकॉशन भी पी सकते हैं, पानी में गर्म में बॉईल करके आप इसको पी सकते हैं, ताकि ये बहुत राहत देगा आपको और बहुत ज़्यादा जल्दी रिकवर होने के लिए हेल्प करेगा। और जिसको सिम्टम्स है कि आने वाला है वो ज़रूर इसका डिकॉशन पिएं। सुबह इसका डिकॉशन पी सकते हैं और इवनिंग में आप जिंजर का डिकॉशन पी सकते हैं, इससे बहुत राहत मिलेगी आपको। तो इन चीज़ों का इस्तेमाल करें और अपने बच्चों को और अपनी फैमिली को प्रोटेक्टेड रखें। अगर आप पहले से ये चीज़ें खाएंगे तो आपको बहुत ही रेयर चांस है कि आपको कोल्ड का फ्लू फीवर लग सकता है, नहीं लगेगा अगर आप इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो। ओके, इसी तरीके की और इन्फॉर्मेशन मैं आपके पास लेकर आती रहूँगी। स्टे ट्यून्ड फॉर माय न्यू वीडियोस। टेक केयर एंड बाय बाय ब्यूटीफुल पीपल।